इस आस्के की दुनिया में लोग बाग शायर बनते ही जा रहे हैं। अगर मुझे हजारों चाहने वाले भी मिल जाएंगे ना, तो भी मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत तुम ही रहोगे। ससुर जी, अगर तुम मुझे बता देते ना कि तुम्हारी लड़की के ये हाल है, तो तुम्हारी लड़की से मैं शादी नहीं करता और तुम्हारे पिछवाड़े पे 4 डंडे मैं अलग से मारता। सही बता रहा हूँ। दीदी जिसकी भी बात करिए उसकी तो मौज आ गई। उसे लड़की के साथ बकरी मिल गई, वो भी शायरी वाली बकरी। दीदी सच बोलूं, आप मोटिवेशनल स्पीकर हो। मोटिवेशनल तो नहीं, डिमोटिवेशनल वाली बातें करती हो। ये तो धोती खोल रहा है।